मोबाइल रिपेयरिंग। दोस्तों देखिए कैसे आईसी को बॉलिंग करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, आपको एक एक पार्ट को दिखाया जा रहा है। दोस्तों बहुत ही गजब से एक एक बॉल को बैठाना पड़ता है, फिर आईसी को बैठाना पड़ता है, तब जाके मोबाइल आईसी कंप्लीट होता है, फिर मोबाइल ऑन होता है। देखिए दोस्तों आगे मैं दिखाता हूँ कैमरे कनेक्टर को कैसे रिमूव करते हैं। दोस्तों बहुत ही गजब का ट्रिक है ये। देखिए अलग हो चुका है वीडियो। अगर आप एक सच्चे हिंदुस्तानी है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और कमेंट में लिखिए जय।